स्ट्रेट लोडर आर्म एक खास गुण है जो पैरेलल डिजाइन का उपयोग करने वाले हमारे मुख्य प्रतिद्वंद्वी कैट और जेसीबी से हमें अलग करता है। जैसा कि आप देख सकते हैं, केस आर्म उत्कृष्ट हिंज पिन हाइट प्रदान करता है जो कि जेसीबी से लगभग 20 सेंटीमीटर अधिक है। हालांकि इनके ब्रोशर के अनुसार 3DX की वैल्यू हमारी तुलना में सिर्फ 3 सेंटीमीटर कम होनी चाहिए। कैट से तुलना करने पर अंतर 15 सेंटीमीटर से अधिक मिला है। हिंज पिन हाइट बेहतर होने पर कार्य जल्दी हो जाता है, खास तौर पर ट्रक लोडिंग के समय। अपनी उत्कृष्ट पहुंच की मदद से देखें कितनी आसानी से 770EX ट्रक के बीचों बीच मटेरियल डंप करता है। कैट भी समान कार्य करने में सक्षम है, पर सुरक्षित रूप से नहीं। मशीन को ट्रक की बॉडी के पास में रोकने पर ही ये कार्य संभव होता है। जेसीबी में स्थिति तो और भी खराब है। 770EX जहां आसानी से ट्रक लोडिंग ऑपरेशन करता है, वहीं 3DX ट्रक के बीचों बीच माल नहीं डाल पाता क्योंकि उसके आगे के टायर ट्रक की बॉडी से टकरा जाते हैं। इसकी स्ट्रेट आर्म डिजाइन रख रखाव में आसानी कम कीमत पर सुनिश्चित करती है, जिसका एक और कारण है ग्रीजिंग पॉइंट की संख्या का कम होना। विश्वसनीयता EX सीरीज लोडर आर्म का विवरण करने वाली एक और विशेषता है। जेसीबी के विपरीत, जहां हाइड्रोलिक पाइप सीधे सिलेंडरों से जुड़े हैं, केस बैकहो पर सिलेंडर पाइप फिटिंग से जुड़े हुए हैं। खराब होने पर जेसीबी की मरम्मत बहुत महंगी पड़ती है और समय भी ज्यादा लगता है, जिसके कारण उत्पादकता को नुकसान पहुंचता है। केस लोडर आर्म का एक और लाभ यह है कि इंटीग्रेटेड सेफ्टी बार होने के कारण लिफ्टिंग सिलेंडर को लॉक करना आसान होता है। बार को सही सर्विस पोजीशन में लाने के लिए पिन को सिर्फ हटाना और डालना ही काफी है। वहीं दूसरी ओर जेसीबी द्वारा दिए गए समाधान ना तो कारगर हैं और ना ही सुरक्षित। बार हटाने के लिए ऑपरेटर को काफी मेहनत करनी पड़ती है, वो भी एक खतरनाक मुद्रा में खड़े रहकर।